मैंने लोगों को उजाले में सोते देखा और आत्माओं को अंधेरे में जागते देखा। जहां भीड़ चलती रही अंधी राहों पर, वही कुछ दिलों को सच की तलाश में चलते देखा। मैंने आराम को मन को कमजोर करते देखा और संघर्ष को दिल को मजबूत बनते देखा। मैंने शब्दों को लोगों को भटकाते देखा और मौन को सच्चाई बताते देखा। मैंने देने वालों को मुस्काते देखा और लेने वालों को भीतर से खाली देखा। इस दुनिया की भीड़ में चलते हुए मैंने खुद को सवाल करते देखा। जागो अब, पहचानो तुम कौन हो। तुम सिर्फ ये शरीर नहीं हो, मन से भी गहरी एक रोशनी है जो हर दिल के भीतर रहती है। अंधेरे और उजाले के बीच कहीं सच का रास्ता छुपा हुआ है। जो खुद को पहचान ले एक दिन, वो सच में चालाक लोगों को राज करते देखा और सच्ची ताकत को शांत रहते देखा। मैंने बुद्धि को कई बार हारते देखा और विश्वास को हर बार जीते देखा। ये शरीर तो बस कुछ पल का घर है, आत्मा ही सच्ची और अमर है। एक ही चेतना सब में बहती है, यही सच्चाई भीतर ठहरती है। जब भीतर की आवाज सुनाई देती है, तब दुनिया की आवाजें खो जाती है। जब मन का शोर शांत होता है, तब आत्मा की रोशनी दिख जाती है। जागो अब, पहचानो तुम कौन हो। तुम सिर्फ ये शरीर नहीं हो, तुम चिंगारी हो जो सृष्टि में जलती है। तुम वे चेतना हो जो सब में बहती है। अंधेरे के पार जो सत्य खड़ा है, वो तुम्हारे भीतर ही पड़ा है। जब आत्मा की आंखें खुलती है, पूरी सृष्टि बदलती है। मैंने लोगों को उजाले में सोते देखा और आत्माओं को अंधेरे में जागते देखा, और तब समझ आया, जागरण बाहर नहीं, भीतर होता है।